अचेत अवस्था प्लाटफर्म पड़ती यात्री एपटे बारंबार छाती को दबाई चली जड़े पुलिस कनेस्टेबल खाली छाती को तो दबाऊ ना मझिरे मझिरे माउथ टू माउथ रेस्पिरेसन कर पाखापाखि 5 मिनिट काल कनेस्टेबल एमती प्राथमिक चिकित्सा जो आज अल्पके जीवन पाई जड़े यात्री टिके नजर पकातु से दृश्य उपर। देखिले तो पुलिस पथर नुहे ड्यूटी सारी घर को जाऊा बेले जड़े व्यक्ति एभली दशा देखी केमिति मानविकतार परिचय देइछन्ति कनेस्टेबल थर शुणु कौन कहते देवदूत साजिथिबा एही कनेस्टेबल। ड्यूटी सारी बाहर रूम को जावा बोली रेस्ट पाई तो जड़े लोक आस थाना कहले कि गोटे लोकर किसी प्रोब्लेम है जो से निज छाती की पेन हो निश्वास नहीं पाने बेहोश हो गला थाना पाखे जेहतु था मुझे जाऊँ किसी लोक देखा गला से लोकटी अलरेडी अचेत हो गला गोड़ हाथ सब नाठी होगा ये तो मोर प्रथम तो आम ट्रेनिंग विषय ट्रेनिंग समय आमको शिक्षा दि जाए जदि कौन परिस्थिति कौन अवस्था आप भाई साथी भाई मैंने किसी प्रोब्लेम पड़ जाते सब ये सीपीआर सिस्टम बोली गोटे मेडिकल लैंग्वेज अच्छी जो कि आप जब कौन लोक अचानक हार्ट अटैक माइनर हार्ट अटैक आसो से ट्रिटमेंट देते तार होश आसी तो से जिनसा जो मन पड़ा लोक देखते मत प्रथम से जिनसा प्रथम खोलाखोली कर ड्रेस फ्रेस खोल छाती बहुत प्रेस करा पड़ा मुहरे माउथ की प्रभाव पड़ा किसी समय गलापर 5-7 मिनट गलापर हठात होश भी आस। कनेस्टेबल जनक होउचंती जगतसिंहपुर जिलार बलराम सिंह भुवनेश्वर जीआरपी कार्य करुवा बलराम एबे पूरा ओडिशा पुलिस गर्वित। किछि दिन तले आमे देखाइथिलु ड्यूटी रे रही पुलिस बाबू केमिति घुमाउछंती आउ एपटे बलराम ड्यूटी रे नथाई मध्य पुलिस कम बरं मानविकतार अधिक परिचय दे आज सबुठी प्रशंसार पात्र होई परछंती। आमर काम तार प्रथमतः है ताकू आमे केमिति प्रदान सुरक्षा प्रदान करवा सी भल लोक खराब लोक मार्जित करवा ता धेरे किछि भूल आमर भी रही जाए किछि भूल साधारण लोकंकर भी रही जाए जो गोटे लोक मान मन गोटे पुलिस प्रति गोटे भावना आसी लोक पढ़ी गोटे शिक्षा पाई तो शिक्षार कौन से गोटे यूटिलाइज हम तो से जिन मत देखला पुलिस भी तो भावी नी गोटे लोकटा तो पढ़ी मुझे तो गोटे मनुष्य आज जगह मो लोकटा भी तो मुझे कामटा करी तो से लोकटा जेहतु पढ़ा मत से जिन मन पड़ा मुझे कामटा करी। आशा करूँ ये वीडियो अन्य पुलिस कर्मचारी लगी उदाहरण साजिब। ब्यूरो रिपोर्ट एटीआर न्यूज।